हेलो टोटो, किधर जा रहे हो? हेलो जैकी दादा, आपके पास ही आ रहा था। अरे टोटो, तुम बहुत परेशान लग रहे हो, क्या बात है? जैकी दादा, क्या बताओ, मेरा घर के पास गड्ढा हो गया है। मैं उसे भर नहीं पा रहा हूँ। मुझे आने जाने में बहुत दिक्कत हो रही है। अच्छा, तो ये बात है। हाँ दादा, मैं उस गड्ढे को भरने की बहुत प्रयास कर ली हूँ, लेकिन मेरे बड़े बड़े टायर की वजह से और गड्ढे हो जा रहे हैं। क्या आप अपने सुंद से ये गड्ढे भर सकते हैं? अरे तो ये भी कहने की बात है। चलो वो गड्ढा दिखलाओ। ये लो, हो गया। अब तो तुम खुश हो ना? थैंक यू जैकी दादा, आप मेरा काम बहुत आसान कर दिए। मेरे लिए कोई काम हो तो जरूर बताइएगा। हाँ हाँ, क्यों नहीं। हमें एक दूसरे की मदद करते रहना चाहिए। अब मैं चलता हूँ। ओके, बाय बाय। बाय बाय जैकी दादा।